हेलो गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। आपका फिर से स्वागत है मेरे इस न्यू क्लास में। मैं आपको आज कुछ समझाने वाला हूँ। आज मैं आपको बर्ड्स के डिज़ाइन बताऊँगा कैसे बनाते हैं। और जैसे बर्ड हुआ हमारे, पिकॉक हुआ, डक हुआ और पैरट, ये आपको डिज़ाइन में बताऊँगा बना के कि कैसे बनाते हैं। तो आप गाइस ध्यान से देखना, समझना। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये आपका चैनल है, मेरा नहीं। तो चैनल को प्यार दें। तो स्टार्ट करते हैं शुरू से।
है।